अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे बच्चों। जैसा कि आप सभी जानते हैं ये है सबा और सिद्रा का घर। तो अभी यहाँ पर है दोपहर का टाइम। किरण और सिद्रा यहाँ पर बैठकर आपस में बातें कर रही होती हैं, लेकिन काऊ तो इनके बीच में इनकी बातें सुन रहा होता है। और दूसरी तरफ यहाँ पर चिंकी, मीना और उजाला इस चेयर पर लड़ रहे होते हैं। तो सबा देख देख कर इनको हैरान रह जाती है। और डोलू यहाँ पर खिड़की से सलमान के साथ बातें कर रहा होता है, तो नीचे से चिंटू इनकी बातें सुन रहा होता है। तो चलिए देखते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग बारहवीं पार्ट में क्या होने वाला है। अरे हाँ किरण दीदी, आप तो बिल्कुल ठीक बोल रही हो, लेकिन अम्मी तो सो रही। अगर मैंने अम्मी को जगा दिया तो अम्मी काफी ज्यादा गुस्सा हो जाएगी। अभी आप ही कुछ कीजिए ना। मैंने अम्मी को जगाया तो वो मुझे बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगी। सिद्रा, तुम इतनी बड़ी हो गई हो लेकिन अम्मी जी से इतना ज्यादा डरती हो। मैंने तो सपने में भी नहीं सोचा था। सिद्रा, ऐसा करते हैं, अम्मी जी को छोड़ दो, हम दोनों आपस में मिलकर चलते हैं और बच्चे भी यहीं पर हैं घर में, ठीक है ना? क्या सचमुच किरण दीदी? अच्छा, आप काऊ का ख्याल रखना, मैं परस लेकर जल्दी से आ जाती हूँ, ठीक है ना किरण दीदी? आप यहीं पर बैठी रहिए। किरण दीदी, ओ किरण दीदी, मैं तो परस लेकर आ गई, जल्दी से आप आ जाइए, ठीक है ना? वरना बच्चे मुझे देख लेंगे, वो भी मेरे पीछे पीछे आ जाएंगे। आप भी जल्दी जल्दी से आ जाइए, मैं घर से बाहर निकलती हूँ, ठीक है ना? मेरे प्यारे काऊ, मैं और सिद्रा तो जा रहे हैं किसी काम से बाहर, तुम घर का ख्याल रखना, ठीक है ना? अम्मी जी को बता देना कि मैं और सिद्रा दोनों साथ में जा रहे हैं, ठीक है ना काऊ? प्यारे काऊ, मेरे काऊ। चिंकी, और चिंकी मेरी बेस्ट फ्रेंड, तुम्हें पता है ये जेल तो मेरी है। किरण दीदी ने ये जेल मेरे लिए मंगवाई है, जल्दी से इस जेल पर बैठ जाती हूँ। कितनी प्यारी जेल है। ए पागल उजाला, ये जेल तो मेरी है। मैंने अपने सिद्रा दीदी को बोला था मेरे लिए ऐसे ही जेल मंगवाना। ये जेल तो मेरी है, तुम्हारी बिल्कुल भी नहीं। जल्दी से अपने जेल पर बैठ जाती हूँ। पागल हूँ, ये जेल मेरे लिए बोल रही है, मेरे लिए। जाओ, दफा हो जाए यहाँ से। ओ चिंकी, तू किस खेत की मूली है? ये तो जेल मेरी है और किसी की भी नहीं, मैंने अपने लिए ऑर्डर किया था। जल्दी से उतरो मेरी जेल से, मैं अपनी जेल पर बैठूंगी। उतरो, जाओ, दफा हो जाए। चिंकी को गिला दिया, जल्दी से जाकर अपनी जेल पर बैठ जाती हूँ, दफा हो जाओ। पागल लड़की बोलती है जेल मेली है ना। उजाला की ना तुम्हारी, ये सिर्फ मेली है, समझ रही हो ना मेरी बात को? मम्मी मुझे उठाओ, ये देखो मीना ने मुझे गिला दिया। ये जेल तो मेली और किसी की भी नहीं हो सकती। मेली है, उतलो मीना, उतलो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। उतलो मेली जेल से, तुम गंदी हो, बहुत ही ज्यादा गंदी हो। कोई तो उठाओ मुझे, मेरे साले कपड़े गंदे हो गए। और तभी यहाँ पर चिंकी, मीना और उजाला का लड़ना झगड़ना देखकर सबा तो हैरान रह जाती है। उफ अल्लाह, ये इंसान के बच्चे हैं कि भूत के बच्चे? इससे तो मेरे डोलू बोलू काफी ज्यादा अच्छे हैं, आपस में कभी भी लड़ाई नहीं करते। ये तीनों तो आपस में इतना लड़ रहे हैं। उफ अल्लाह, कितने गंदे बच्चे। मैं तो जा रही हूँ, आपस में लड़ना है तो लड़ने दो, मैं तो जा रही हूँ अपना काम करने के लिए। अरे मीना, कोई बात नहीं, इस जेल पर तुम ही बैठी रहो। चिंकी, मैं और तुम चलकर दूसरा सामान उठा कर लेकर आते हैं, मेकअप का सामान और रेडियो भी लेकर आते हैं। मैं जल्दी से जाकर रेडियो लेकर आती हूँ, गाना सुनेंगे। वाह, काफी ज्यादा मजा आएगा। गाना सुनेंगे, मेकअप लगाएंगे, मजा आएगा। जल्दी से आ जाओ चिंकी, तुम भी आ जाओ। देखो कितना सारा सामान है, ये देखो मेकअप और रेडियो। में जल्दी से रेडियो लेकर आ जाती हूँ, गाना सुनेंगे। और तभी यहाँ पर उजाला टेप रिकॉर्डर लेकर चिंकी की तरफ जा रही होती है। चिंकी, मैं जल्दी से लेकर आ रही हूँ टेप रिकॉर्डर, हम दोनों बैठकर गाने सुनेंगे, काफी ज्यादा मजा आएगा। देखो चिंकी, मैं लेकर आ रही हूँ जल्दी से, और मेकअप का सामान भी काफी ज्यादा पड़ा हुआ है। और तभी यहाँ पर जैसे ही उजाला टेप रिकॉर्डर को स्टार्ट कर देती है तो मीना चेयर को छोड़कर बड़े ही मजे से डांस करने लगती है। उजाला, जब तक तुम दूसरा गाना लगाओ, मैं मेकअप का सामान लेकर आती हूँ, ठीक है ना? आकर दोनों बैठकर मिलकर सुनेंगे। अरे वो ले मेकअप के सामान। उजाला, बस मैं 2 मिनट में आ जाती हूँ मेकअप का सारा सामान लेकर, ठीक है ना? मिलकर मेकअप लगाएंगे चेहरे पर, वाह मजा आएगा। प्याले सलमान दीदी, उजाला के पास टेप रिकॉर्डर है, चिंकी के पास मेकअप का किट है, और प्याले सलमान दीदी, किसी के पास जेल तो किसी के पास परस है और किसी के पास फर्नीचर है। सलमान दीदी, क्या मैं इस घर का अफराद नहीं हूँ? क्या मेरी कोई रिस्पेक्ट नहीं है? क्या मैं कोई इंसान नहीं हूँ?
कोई मेरी रिस्पेक्ट ही नहीं करता है सलमान जीजू। आखिर क्यों ऐसा मेरे साथ हो रहा है? आप ही मेरे साथ इंसाफ कीजिए ना। अरे छोटू डोलू मेरे दोस्त, तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारे लिए बहुत ही बढ़िया सामान लाऊंगा, बहुत ही बढ़िया बढ़िया खिलौने लाऊंगा। उससे तुम खेलना और डोलू बोलू तुम दोनों मिलकर खेलना। जब मेरे पास पैसे होंगे तो तुम्हारे लिए अच्छे सामान लाऊंगा, वो देखना। फिर उजाला, चिंकी, मीना, टीना सब देखकर जलने लगेंगे। फिर तुम भी किसी को अपना सामान मत देना, ठीक है ना डोलू? और तभी यहाँ पर डोलू सलमान की ये बातें सुनकर खुशी में जंप मारने लगता है। अरे वाह सलमान जीजू, आपने तो मेरा दिल खुश कर दिया। मैंने तो जंप मार दिया ये। अरे बाप रे बाप, मेरा तो पाँव टूटते टूटते बच गया। अरे डोलू तुमने तो अभी से खुशी में जंप मार दिया, ये भी नहीं सोचा कि तुम्हें चोट लग जाएगी। तभी यहाँ पर चिंकी अपना मेकअप का सारा किट लेकर आ जाती है और उजाला मीना से कुछ कहने लगती है। उजाला उजाला ये देखो, इसमें कितने प्यारे प्यारे कलर है। रुको मैं तुम्हारे और मीना के चेहरे पे लगाती हूँ। येलो, पिंक, रेड, पर्पल, ग्रीन। वाह कितने प्यारे प्यारे कलर है। मैं तुम्हारे और मीना के चेहरे पे लगाऊंगी, तुम लोग तो काफी ज्यादा सुंदर दिखने लगोगे। हाँ चिंकी, तुम तो बिल्कुल ठीक बोली हो। पहले यही किट खोल दिया तुमने, तो इसके बाद हम लोग ये वाला किट खोलेंगे, ठीक है ना? इसे यूज करने के बाद ये वाला किट खोल कर देखेंगे अंदर से कौन से कलर नजर आएंगे। क्यों मीना? हाँ उजाला तुम बिल्कुल ठीक बोल रही। ये देखो मेरी पिने कितनी प्यारी है, दिल वाली एक, और नीचे भी दो रखी है, एक दिल वाली और एक एप्पल वाली। वाह कितने प्याले प्याले पिन है मेरे। वाह मेरा तो कमाल हो गया, मैंने तो कमाल कर दिया। अपनी रंग बिरंगी पिनें देखकर मेरा दिल काफी ज्यादा खुश हो गया। क्यों उजाला? रुको फ्रेंड्स, इससे पहले कि चिंकी हमारा मेकअप करना स्टार्ट कर दे, आप लोग वीडियो को जल्दी से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है ना चिंकी? वरना हमारा चेहरा सारा खराब कर देगी। आप लोग देखोगे तो हमारे ऊपर हंसते ही रह जाओगे। क्यों मैं ठीक बोल रही हूँ? जल्दी से लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। आज के लिए इतना ही काफी है। अल्लाह हाफिज।